Radio Udaan. Flight of life. Hello friends, this is RJ Ashish and I welcome you to my show, The Knockout Show, a sports-based show. My show contains 5 segments. Segment 1, Back Pass, in which I discuss this week's sports roundup. Ji haan, wo sports ki khabrein जो शायद आपने कहीं पे पढ़ी ना हो और कहीं पे सुनी ना हो, बिल्कुल ही अलग स्पोर्ट्स की खबरें। सेगमेंट नंबर 2, मेरी कहानी, जिसमें मैं आपके साथ एक स्टार एथलीट की कहानी डिस्कस करता हूँ। सेगमेंट नंबर 3, जिसमें मैं एक यूट्यूब का लिंक जो कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड है वो शेयर करता हूँ। सेगमेंट नंबर 4, आपका फेवरेट स्पोर्ट्स क्विज, और सेगमेंट नंबर 5, उड़ान का चौका, यानी कि 4 सॉन्ग्स बैक टू बैक। तो जुड़े रहिए अगला एक घंटा रेडियो उड़ान के साथ एंड एंजॉय द नॉकआउट शो बाय आरजे आशीष। द इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन हैज वर्चुअली फिनिश्ड व्हाटएवर चांसेस देयर वर ऑफ रिस्ट्रिक्टिंग शूटिंग एज अ स्पोर्ट इन द 2022 कॉमनवेल्थ गेम्स टू बी हेल्ड इन यूनाइटेड किंगडम। इट हैज बीन असेस्ड a series of email written back and forth by the Indian High Commission in London, the Chief Executive Officer of the 2022 Commonwealth Games, the Ministry of Youth Affairs and Sports and Ministry of External Affairs in May and June 2019. An email dated June 20, 2019, written by O.P. Chanchal, Under Secretary Sports Ministry, was addressed to the IOA and the National Rifle Association of India. The email said, I am directed to forward herewith communication received from the Ministry of External Affairs received in response to the request made to the Commonwealth Games Federation Organizing Committee to retain shooting among the sports in the Commonwealth Games 2022. It adds, since the decision with regard to inclusion of optional games in the sports program will be finalized shortly, you are requested to furnish your comments on the views expressed by the Ministry of External Affairs at the earliest. The letter written by the MEA to the Sports Ministry on June 20th had asked for possibilities to explore sponsorship so that shooting could be restricted as a sport for the 2022 Games. The letter states that looking at sponsorship for shooting or buying the rights of shooting through any media house to make the sports lucrative for the organizing committee. What is shocking is the letter which was marked to the President and Secretary of the IOA, Narendra Dhruv Batra and Rajiv Mehta, was answered on email on the same day by Irene Koshy, Executive Director. The letter marked to Sports Ministry states, as we understand, the commercial rights of the Commonwealth Games were with the Commonwealth Games Federation. Besides, according to the information known through media and public sources, the EB meeting of the CGF was held on June 19 and shortlisted sports of 2022 Commonwealth Games were announced on 20 June 2019. What is shocking is how the IOA did not even discuss the issues raised by the Sports Ministry and its Executive Director was in a hurry to reply to the email. Why no meeting of the IOA top brass or the Executive Board was held to discuss the contents of the letter is baffling. At a time when Rajiv Mehta talked of boycotting the Commonwealth Games 2022,
first in May and then backtracked. He has now spoken of how the IOA will discuss next month what final stand to take. Clearly, within the IOA, there seems poor communication between the President and Secretary. The Board of Control for Cricket in India, COA, in a meeting in Delhi, has cleared the Kapil Dev-led Ad Hoc Cricket Advisory Committee to pick the next Indian head coach. Some BCCI officials, however, fear this move could be self-defeating if the new coach appointment itself is embroiled in conflict. W.V. Raman was appointed women's coach by the ad hoc CAC COA member Diana Iduji, questioned the process, and now ethics officer D.K. Jain has to decide if Raman can continue. One hopes we don't face a situation again where the ethics officer has to play the third umpire on whether due process was followed with the head coach appointment. COA chairman Vinod Rai told the media after the meeting their declarations were fine. He said, "We are satisfied with the declarations submitted by the CAC. They will now go ahead with the selection on the next Indian coach once they receive the shortlist for the post from the BCCI. We are hoping to organize the interviews on August 13 or 14 and we will be able to announce the name of next coach in couple of days." Italy's place at next year's Olympic Games in Tokyo is in danger after the International Olympic Committee warned the Italian Olympic Committee of serious concerns about a proposed new sports law. The letter, which was addressed to the Italian Olympic Committee President Giovanni Malogo and has been seen by AFP, said the legislation would clearly affect the autonomy of Italy Sports Commission. The letter, disclosed in the Corriere della Sera newspaper, recalled the fundamental principles of Olympism, whereby membership of the Olympic movement requires compliance with the Olympic Charter and recognition by the IOC. James McLeod, Director of Olympic Solidarity and NOC Relations, who signed the letter, said the new legislation would not conform to the Olympic Charter. Avoiding the national capital's notorious air pollution, the organizers of the Airtel Delhi Half Marathon have decided to hold its 15th edition on October 20th this year, a week ahead of Diwali festival. The organizers' program international had faced difficulty organizing the event last year, with cities, environmentalists and doctors' association calling for the postponement of the meet due to rising pollution levels, which could affect the health of participating marathoners. This time the organizers have done their homework well in advance, avoiding any such problem closer to the race day. The registration for the half marathon has been made open from Wednesday, that is 14th of August, and will end on September 27th. The start line of the IAAF gold label race is expected to echo the sounds of 35,000 pairs of tapping feet across five categories: the half marathon, the 10-kilometer run, the 5-kilometer run, the senior citizens run, and the champions with disability run. IPL franchisee Delhi Capitals has also associated itself with the event with a pledge to make the city fitter. The Great Delhi Run category has undergone a transformation to enhance participants' experience and inspire new runners to take up running. The Great Delhi Run will be a timed category. Great Delhi Run participants will be awarded a timing certificate and a finisher's medal post-race, which they can use for official entry into another running events. Asia's largest youth football tournament, the Subrata Cup, will kick off in the national capital on August 20th. The tournament this year will see a record participation from 112 teams, including representations from 16 international sites. There are 3 teams from Afghanistan, 4 from Bangladesh, 3 from Sri Lanka, 2 each from Uzbekistan and Nigeria, and 1 each from Indonesia and Nepal. The tournament is going to be played in sub-junior boys, that is under 14, junior boys under 17,
and junior girls under 17 categories. This year will be the tournament's Diamond Jubilee edition, and the organizers have increased the prize money. The winners in sub-junior boys category will get Rs 3 lakh, while the victorious teams in junior boys and girls categories will get Rs 4 lakh each. The runners-up in sub-junior boys category will walk away with Rs 1,75,000, while the runner-up teams in junior boys and girls categories will receive Rs 2,50,000 each. The best player and goalkeeper of the tournament will get Rs 50,000 each. The knockout matches, including the semi-finals and finals, will be played at the Ambedkar Stadium, while the round-robin matches will be played at other grounds across Delhi and NCR. Geeta Fogat, Pavan Kumar, Sakshi Malik, Satyavrat Kadan and Vinesh Fogat, Somvir Rathi. This club of wrestlers turned life partners may soon welcome a new couple into the fold. Bajrang Punia, world's number one in 65 kg category and currently the hottest property in Indian wrestling, is learned to have found his match in Sangeeta, youngest of the Fogat sisters. Bajrang, a big medal hope for next year's Tokyo Olympics, and Sangeeta, a former national medalist in the 59 kg category, are learned to have communicated their decision tie the knot to their families. Wedding may take place after the Tokyo Games, since Bajrang is solely focused on his Olympics training under coach Shaku Bidandis. Sangeeta is working on regaining full fitness at the national camp after recovering from an injury. Confirming the development, Mahavir Singh, trainer and father of Fogat sisters, said that the two have been seeing each other for a long time, about 3 years now. The Goa government has decided that it will not pay the fine of Rs 6 crore imposed on it by the Indian Olympic Association for the delay in organizing the 36th National Games in the coastal state. Goa Sports Minister Manohar Ajgonkar said that the state government had already spent Rs 390.47 crore for development of infrastructure for the National Games, the dates for which have still not been finalized after repeated postponements. A cold war of sorts has been brewing between 36-year-old Mary Kom and 23-year-old Nikhat, with the Guwahati final proving a flash point. Nikhat had talked about putting up a strong fight by using her brain against Mary, whom she had called her idol in the talk-up to the summit showdown. After Mary defeated Nikhat 4-1 by split decision, the London Olympic bronze medalist waded into her junior opponent, saying, "First you prove inside the ring and then speak out. She has won just one medal at the international level and such is her ego and attitude. They feel proud and satisfied. This is a very bad habit." Mary Kom, who earlier also had some differences with the Haryana boxer Pinky Jangra, who had several run-ins with the veteran. अब बारी है इस शो के सेगमेंट नंबर 3 की, और आज सेगमेंट नंबर 3 में मैं आपके साथ शेयर करूंगा एक यूट्यूब लिंक जिसमें आपको बताया जाएगा बेसबॉल के रूल्स के बारे में। तो तैयार हैं आप? हेलो दोस्तों, द अल्टीमेट स्पोर्ट्स में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, द अल्टीमेट स्पोर्ट्स के आज के एपिसोड में हम बात करेंगे बेसबॉल के बारे में और हम आपको बताएंगे बेसबॉल के कुछ रूल्स। तो दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। दोस्तों, बेसबॉल की शुरुआत 1744 में इंग्लैंड से हुई थी। पहला बेसबॉल गेम इंग्लैंड के एक काउंटी सरे में 1749 में खेला गया था, जिसमें कि प्रिंस ऑफ वेल्स ने भी एज अ प्लेयर खेला था। जैसे जैसे इंग्लैंड के लोग कनाडा शिफ्ट होते गए, वैसे वैसे बेसबॉल भी इंग्लैंड से कनाडा चला गया। फिर कनाडा से ही वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका तक पहुंचा। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में पहला रिकॉर्डेड बेसबॉल गेम 1791 में खेला गया। उसके बाद से आज तक बहुत सारे देश बेसबॉल खेलते हैं, पर प्रमुख रूप से इसको यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, कनाडा और जापान में ज्यादा खेला जाता है। बेसबॉल खेल का मेन ऑब्जेक्टिव है अपने ओपोनेंट टीम से ज्यादा स्कोर बनाना,
जो टीम 9 इनिंग्स के बाद ज्यादा स्कोर बनाती है वो मैच जीत जाती है। बेसबॉल में एक टीम में 9 खिलाड़ी होते हैं। इसमें एक पिचर होता है जो कि बैट्समैन की तरफ बॉल को थ्रो करता है, जैसे क्रिकेट में बॉलर होता है, पर बेसबॉल में बिना किसी टप्पे के पिचर को बैट्समैन तक बॉल को थ्रो करना होता है। इसमें एक कैचर भी होता है जो कि बैट्समैन के पीछे खड़ा होता है, जैसे क्रिकेट में विकेट कीपर। बेसबॉल के इनर फील्ड में 4 बेस होते हैं। एक बेस में बैट्समैन और उसके पीछे कैचर खड़ा होता है, बाकी 3 बेस में 3 बेसमैन खड़ा होता है। बेसमैन के साथ ही बैटिंग टीम के रनर्स भी खड़े होते हैं। बेसमैन के साथ उनकी हेल्प करने के लिए इनर फील्ड में एक शॉर्ट स्टॉप भी खड़ा होता है जो कि कैच पकड़ता है या फिर बॉल को थ्रो करके बेसमैन तक पहुंचाता है। और आउटर फील्ड में 3 और प्लेयर खड़े होते हैं जो कि कैच पकड़ने के लिए या फिर ग्राउंड फील्डिंग करने के लिए खड़े होते हैं। हर एक बेस में कम से कम 90 फीट की दूरी होती है। पिचर्स माउंड मतलब जहां से पिचर्स बॉल को थ्रो करता है बैट्समैन की तरफ, उसकी दूरी होम प्लेट यानी जहां पे बैट्समैन खड़ा होता है उससे 60 फीट की होती है। अगर किसी बैट्समैन ने 3 बार लगातार बॉल को मिस किया और वो बॉल हिटिंग एरिया के अंदर है तो बैट्समैन को आउट माना जाता है। पर अगर किसी पिचर ने 4 बार बॉल को हिटिंग एरिया के बाहर फेंका, जैसे कि क्रिकेट में वाइड बॉल होता है, तो बैट्समैन को फ्री का रन मिलता है और एक बेस से दूसरे बेस तक बैट्समैन वॉक करके जाता है। बैट्समैन की कोशिश हमेशा ये रहती है कि जितनी जोर से हो सके वो बॉल को हिट करे और बॉल हमेशा फाउल लाइंस के अंदर ही रहे। बॉल को हिट करने के बाद ही बैट्समैन अपना बैट बेस पर ही छोड़कर फर्स्ट बेस की ओर भागता है। जब तक कोई फील्डर बॉल को पकड़ के बेसमैन की तरफ नहीं फेंकता तब तक आप जितने चाहे बेस को कवर कर सकते हो और आपको उतने रन मिल जाएंगे। जैसे कि बैट्समैन बॉल को मारने के साथ ही अपने होम प्लेट से फर्स्ट बेस की तरफ जाता है, वैसे ही फर्स्ट बेस का जो रनर होता है वो सेकंड पे जाता है, सेकंड का थर्ड पे जाता है और थर्ड का होम प्लेट पे आता है और उसकी बैटिंग होती है। पर अगर एक रनर बेस में पहुंचने से पहले बॉल बेसमैन के हाथ में आ जाती है तो रनर आउट हो जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि एक रनर फर्स्ट बेस से सेकंड बेस की तरफ भाग रहा है। रनर सेकंड बेस में पहुंचने से पहले ही कोई फील्डर बॉल को थ्रो करके सेकंड बेसमैन के हाथों में पहुंचा देता है और सेकंड बेसमैन उसे कैच कर लेता है तो रनर आउट हो जाता है। अगर कोई बैट्समैन बॉल को बहुत तेज हिट करके डायमंड एरिया से पार करा के ऑडियंस तक पहुंचा देता है तो उसे होम रन कहते हैं, यानी कि उसको पूरा रन मिल जाता है। और अगर सारे बेसिस पे रनर मौजूद है तब बैट्समैन होम रन मारता है तो उसे ग्रैंड स्लैम बोलते हैं। अगर बैटिंग टीम के 3 खिलाड़ी आउट हो जाते हैं तो उनकी इनिंग्स खत्म हो जाती है और दूसरे टीम की इनिंग शुरू हो जाती है। एक मैच में हर एक टीम 9 इनिंग्स खेलती है। अगर कोई मैच 9 इनिंग्स के बाद टाई हो जाता है तो एक्स्ट्रा इनिंग्स खेला जाता है। उस एक्स्ट्रा इनिंग्स में जो ज्यादा रन मारता है वो मैच जीत जाता है। अब बात करते हैं प्लेयर्स के इक्विपमेंट्स की। बेसबॉल का बैट या तो लकड़ी का या फिर एल्युमिनियम का बना हुआ होता है और बेसबॉल का बॉल सफेद होता है और उसमें रेड कलर की स्टिचेस होती है और इस बॉल का डायामीटर 3 इंचेस होता है। फील्डिंग टीम के प्लेयर्स कैच करने के लिए एक टाइप का ग्लव पहनते हैं जिसको कि मिट्स बोला जाता है, और जो कैचर होता है जो बैट्समैन के पीछे खड़ा होता है वो एक एक्स्ट्रा पैडिंग ग्लव पहनता है, लेग गार्ड पहनता है, बॉडी पैड पहनता है और हेलमेट पहनता है, और बैट्समैन का भी हेलमेट पहनना जरूरी है। तो दोस्तों ये थे कुछ रूल्स और जानकारी बेसबॉल के बारे में। और खेलों के रूल्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, लाइक करें इस वीडियो को, शेयर करें इस वीडियो को और कमेंट करें इस वीडियो पे। थैंक यू दोस्तों। सक्षम व्हाट्सएप ग्रुप के सभी साथियों को सक्षम टीम की ओर से नमस्कार। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, सक्षम की ओर से जारी की गई स्कीम में ब्रेलमी और ऑर्बिट रीडर जो रिफ्रेशेबल ब्रेल डिस्प्ले हैं उन पे 8,000 रुपये की सब्सिडी दी जा रही थी और इसमें आप में से बहुत सारे लोगों ने रजिस्टर किया। कुछ लोग रजिस्टर करने से चूक गए किसी भी कारणवश, लेकिन बहुत सारे लोगों का इंटरेस्ट देखते हुए और रिक्वेस्ट पर मैनेजमेंट ने फैसला लिया है कि हम रजिस्ट्रेशन रीओपन कर रहे हैं जिसकी आखिरी तारीख 4 जुलाई 2019 है। आप लोग इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। ब्रेलमी और ऑर्बिट रीडर दोनों में से कोई भी एक डिवाइस आप चूज़ करके उसको सब्सिडी में प्राप्त कर सकते हैं। सब्सिडी रहेगी 8,000 रुपये की। तो
तो देरी ना करते हुए आप हमको मेल करके अपना रजिस्ट्रेशन दर्ज करा सकते हैं। मेल आईडी है nupur@saksham.org। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, nupur@saksham.org। धन्यवाद। अगर चोट आसानी से लगे तो मदद भी आसानी से मिलनी चाहिए, इसलिए अब से सावन की बोतल आती है नेत्रहीन सहायक ब्रेल मार्किंग के साथ। अब बारी है सेगमेंट नंबर टू की, यानी कि मेरी कहानी। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, आप सुन रहे हैं आरजे आशीष को द नॉकआउट शो में। आज इस शो के सेगमेंट नंबर टू में मैं बात करूंगा इंडिया के एक बहुत ही चैंपियन खिलाड़ी जो कि बिलियर्ड्स में रहे हैं, उनका नाम है गीत सेठी। गीत सेठी वॉज बॉर्न ऑन 17 अप्रैल 1961। हिज फुल नेम इज गीत सीताराम सेठी। ही वॉज बॉर्न इन दिल्ली एंड ही ग्रू अप इन अहमदाबाद। सेठी वॉन हिज फर्स्ट मेजर इंग्लिश बिलियर्ड्स इवेंट इन 1982, डिफीटिंग माइकल फेलेरा, एंड वेंट ऑन टू विन the NBC again 4 years in a row from 1985 to 1988 and made a comeback in both 1997 and 1998 to reclaim the title. He rose to international prominence by winning the IBSF World Amateur Billiards Championship in 1989, defeating Bob Marshall in an 8-hour long final round. In 1987, he again won the IBSF event as well as the ACBC Asian Billiard Championship. He won another World Amateur Billiards title in 2001. Sethi lives in Ahmedabad with his wife Kiran B. Sethi and their two children Rag and Jazz. In addition to billiards competition, he also runs a private travel agency in Ahmedabad and Mumbai called Raag Travels. He has an MBA degree from BK School of Business Management from Gujarat University, and he is an alumnus of St. Xavier's College, Ahmedabad. In 2005, he authored an autobiographical motivational book called Success vs. Joy. He brought laurels for India in Asian Games several times, winning a gold in 1998 team event. He won silver in 1998 singles event and 2002 team event, whereas a bronze in 2002 singles and 2006 team event. In the year 1992, he constructed a world record English billiards break of 1,276 points in 80 minutes under the three-pot rule, which was also the highest break in 5 decades. Currently, he is promoting a venture called Olympic Gold Quest, committed to supporting Indian sportspersons with Olympic medal-winning potential. And now, it's again a time for a short break. Break ke baad, main aapko leke chalunga is show ke segment number 3 mein, yahan pe main aapke saath बेसबॉल के रूल्स का एक यूट्यूब लिंक शेयर करूंगा। तो जुड़े रहिए रेडियो उड़ान के साथ, बस थोड़ी देर के बाद मैं वापस आपके सामने हाजिर होता हूं। मैं आनंद आठलेकर हूं, नेशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लाइंड इंडिया का माननीय सेक्रेटरी हूं। मैं आप सबका उड़ान चैनल पे स्वागत करता हूं। नैब इंडिया ये भारत में सबसे पुरानी संस्था है। यहां दृष्टिहीनों के लिए एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट, ये नौकरी अपनी काबिलियत की वजह से मिली है, और पुनर्वसन की सेवा दी जाती है। नैब इंडिया पर संपर्क करने के लिए
आप हमें ईमेल करें hsg@nabindia.info. आप कॉल कर सकते हैं 02266838637. नेशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लाइंड एनएबी दिल्ली की डिजिटल लाइब्रेरी में हजारों की संख्या में ऑडियो पुस्तकें उपलब्ध हैं, जो हमारे दृष्टिबाधित मित्रों के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध हो सकती हैं, जिन्हें सुनकर वो काफी कुछ सीख सकते हैं और जीवन में प्रगति कर सकते हैं। इन पुस्तकों में ऐसी ही एक पुस्तक है विचार नियम बाय श्री सरश्री। इंसान का मन विचार निर्माण करने की फैक्ट्री है, जिससे बिना रुके विचार प्रकट हो रहे हैं। अनचाहे जमा हो चुके विचारों की वजह से तनाव और दुख का निर्माण होता है। क्या इन विचारों को नियंत्रित किया जा सकता है? कोई दिशा दी जा सकती है या इन्हें रोका जा सकता है? क्या इन विचारों का निर्माण लाभ देने वाले सकारात्मक रूप से हो सकता है? इस पुस्तक में सरश्री जी विचारों के नियमों को समझाते हैं, विचारों को कैसे नियंत्रित किया जाए तथा दिशाहीन विचारों को कैसे उपयुक्त दिशा देकर उनसे कार्य करवाया जाए। यह पुस्तक निम्न प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास भी करती है। विचार नियम क्या है? क्या ये संभव है? विचार नियम के इस्तेमाल से इंसान के द्वारा कुछ भी प्राप्त किया जा सकता है? क्या ये संभव है कि दो परस्पर विरोधी विचारों के परिणाम वास्तविक जीवन में देखने को मिलते हैं? हमारे जीवन को विचार नियम कब, क्यों और कैसे प्रभावित करते हैं? मन को पुराने नकारात्मक विचारों से मुक्ति कैसे मिले? ये कैसे पता चले कि कोई घटना दिव्य योजना के अनुसार हो रही है या नहीं? हमारे अवचेतन मन की प्रोग्रामिंग कब और कैसे होती है तथा क्या उस प्रोग्रामिंग को बदला जा सकता है? और विचारों के ध्यान के लिए कौन सी मूल बातें हैं? इन पुस्तकों को प्राप्त करने के लिए हमारे दृष्टिबाधित मित्र एनएबी दिल्ली में आमंत्रित हैं। अधिक जानकारी के लिए मोबाइल नंबर 9212319671 पर संपर्क किया जा सकता है या हमारी वेबसाइट www.sugammyapustakalay.in से पुस्तकें डाउनलोड भी की जा सकती है। धन्यवाद। और अब बारी है इस शो के सेगमेंट नंबर 4 की, और इस सेगमेंट में मैं आपको 3 क्वेश्चंस पूछूंगा। जो इसका सही जवाब देगा उनका नाम मैं अपने नेक्स्ट शो में अनाउंस करूंगा। जिससे पहले कि मैं आपसे क्वेश्चंस पूछूं, आप मेरा फोन नंबर नोट कर लीजिएगा। फोन नंबर है 9999983863। मैं रिपीट करता हूँ, 9999983863। आप अपने अपने आंसर्स व्हाट्सएप के थ्रू भेज सकते हैं। प्लीज आंसर के साथ अपना नाम जरूर मेंशन कीजिए। तो जिससे पहले मैं इस वीक की स्पोर्ट्स क्विज की शुरुआत करूं, मैं लास्ट वीक पूछे गए क्वेश्चंस, उनके आंसर्स और विनर का नाम अनाउंस कर देता हूं। लास्ट वीक मैंने पहला क्वेश्चन पूछा था कि इंग्लैंड, जो कि इस साल वर्ल्ड कप जीता था, वो इससे पहले 3 बार वर्ल्ड कप के फाइनल पहुंच चुका है, और वो तीनों साल कौन कौन से थे जब इंग्लैंड वर्ल्ड कप फाइनल पहुंचा था। तो वो है 1979, जब उसका सामना फाइनल में वेस्टइंडीज से हुआ था और वो हार गया था। 1987, जब उसका सामना ऑस्ट्रेलिया से हुआ था और वो दोबारा हार गया था। तीसरी बार 1992, जिसमें उसका सामना पाकिस्तान से हुआ था और वो फाइनल भी इंग्लैंड हारा था। और अब चौथा 2019, जो कि इंग्लैंड ने आखिरकार जीत पा ली न्यूजीलैंड को हराकर। मेरा दूसरा सवाल था कि रोहित शर्मा ने इस वर्ल्ड कप में कितने रन्स बनाए थे। तो रोहित शर्मा ने कुल मिलाकर 648 रन्स बनाए हैं वर्ल्ड कप 2019 में। और मेरा तीसरा और आखिरी सवाल था कि इस वर्ल्ड कप में श्रीलंका की स्टैंडिंग क्या रही टैली के अंदर। तो श्रीलंका 6 नंबर पर समाप्त हुआ इस ग्रुप टैली के अंदर। और इन सभी सवालों का सबसे पहले सही जवाब दिया है रुपेंद्र मारवा फ्रॉम गुजरात। तो मारवा जी, आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। और अब बारी आ गई है इस वीक की स्पोर्ट्स क्विज की।
मेरे तीनों सवाल जरा ध्यान से सुनिएगा। मेरा पहला सवाल है कि इस साल हुए वुमेन्स वर्ल्ड कप फुटबॉल टूर्नामेंट के विजेता कौन है? Who won the Women's World Cup football tournament this year? मेरा दूसरा सवाल है कि इस साल हुए विंबलडन चैंपियनशिप के अंदर मेंस सिंगल सेटल किसने जीता? Who won the men's single settle in the Wimbledon this year? और मेरा तीसरा और आखिरी सवाल है कि वो कौन सा देश है जो कि फिलहाल एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट का विजेता है? Which country is the defending champion for the Asia Cup cricket as of now? और इसी के साथ बारी आ गई है इस वीक की शो को ख़त्म करने की। मैं आपको अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त दोबारा मिलूंगा। जाते जाते छोड़े जा रहा हूं आपको उड़ान का चौका यानी कि 4 songs बैक टू बैक के साथ। और आपसे जब अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। शबक है। और अब बारी है इस शो के सेगमेंट नंबर 4 की। और इस सेगमेंट में मैं आपको 3 questions पूछूंगा। जो इसका सही जवाब देगा उनका नाम मैं अपने नेक्स्ट शो में अनाउंस करूंगा। जिससे पहले कि मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, आप मेरा फ़ोन नंबर नोट कर लीजिएगा। फ़ोन नंबर है 999-99-83-863। मैं रिपीट करता हूँ, 999-99-83-863। आप अपने अपने आंसर्स व्हाट्सएप के थ्रू भेज सकते हैं। प्लीज़ आंसर के साथ अपना नाम जरूर मेंशन कीजिए। तो जिससे पहले मैं इस वीक की स्पोर्ट्स क्विज की शुरुआत करूं, मैं लास्ट वीक पूछे गए क्वेश्चंस, उनके आंसर्स और विनर का नाम अनाउंस कर देता हूं। लास्ट वीक मैंने पहला क्वेश्चन पूछा था कि इंग्लैंड जो कि इस साल वर्ल्ड कप जीता था, वो इससे पहले 3 बार वर्ल्ड कप के फाइनल पहुंच चुका है। और वो तीनों साल कौन कौन से थे जब इंग्लैंड वर्ल्ड कप फाइनल पहुंचा था? वो है 1979 जब उसका सामना फाइनल में वेस्टइंडीज से हुआ था और वो हार गया था। 1987 जब उसका सामना ऑस्ट्रेलिया से हुआ था और वो दोबारा हार गया था। तीसरी बार 1992 जिसमें उसका सामना पाकिस्तान से हुआ था और वो फाइनली इंग्लैंड हारा था। और अब चौथा 2019 जो कि इंग्लैंड ने आखिरकार जीत पा ली न्यूजीलैंड को हराकर। मेरा दूसरा सवाल था कि रोहित शर्मा ने इस वर्ल्ड कप में कितने रन बनाए थे? तो रोहित शर्मा ने कुल मिलाकर 648 रन बनाए हैं वर्ल्ड कप 2019 में। और मेरा तीसरा और आखिरी सवाल था कि इस वर्ल्ड कप में श्रीलंका की स्टैंडिंग क्या रही टैली के अंदर? तो श्रीलंका 6th नंबर पे समाप्त हुआ इस ग्रुप टैली के अंदर। और इन सभी सवालों का सबसे पहले सही जवाब दिया है रुपेंद्र मारवा फ्रॉम गुजरात। तो मारवा जी, आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। और अब बारी आ गई है इस वीक की स्पोर्ट्स क्विज की। मेरे तीनों सवाल जरा ध्यान से सुनिएगा। मेरा पहला सवाल है कि इस साल हुए वुमेन्स वर्ल्ड कप फुटबॉल टूर्नामेंट के विजेता कौन है? Who won the Women's World Cup football tournament this year? मेरा दूसरा सवाल है कि इस साल हुए विंबलडन चैंपियनशिप के अंदर मेंस सिंगल सेटल किसने जीता? Who won the men's single settle in the Wimbledon this year? और मेरा तीसरा और आखिरी सवाल है कि वो कौन सा देश है जो कि फिलहाल एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट का विजेता है? Which country is the defending champion for the Asia Cup cricket as of now? और इसी के साथ बारी आ गई है इस वीक की शो को ख़त्म करने की। मैं आपको अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त दोबारा मिलूंगा। जाते जाते छोड़े जा रहा हूं आपको उड़ान का चौका यानी कि 4 songs बैक टू बैक के साथ। और आपसे जब अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। शबक है।
सो सवार लड़ लड़ जावे, ओ जिस देख दिल मेरा पीछे पीछे पड़ पड़ जावे। हे दिन में ये तेरे घर कहीं और गुजरे ये रातें, करना जो तुझी दफा पहली बार कर कर जावे। ओ मतलब के समझे इशारे, ये सारे ये तो नजरों में अपनी उतारे नजारे। वो जो सुबह तक ना उतरे, हर रात नशा चढ़ता है। तेरी स्टोरियां स्टोरियां हक जाए सब चूर दे।
सोना है मुंबई दिल्ली दिया कुड़िया रात भर नहीं सो दिया किसे कस लैसी कोले बैठे हस लैसी एवे तैनू चुम किसे की कोसी कोसी लोई रे मैं भी नी सोया तू भी नी सोई रे मैं भी नी सोया तू भी नी सोई रे मैं भी नी सोया तू भी नी सोई सोई रे मैं भी नहीं सोया तू भी नहीं सोई सांसों में क्या चुभता है बता खाली खाली सीना है फिर इतना क्यों दुखता है बता किस्मत ने खेची रे कैसी लकी सब मेरा छीन के रे छुपता है रब क्यों ये ऐसा भी क्या खेल किसी से खेलता है कोई रे मैं भी नहीं सोया तू भी नहीं सोई मैं भी नहीं सोया तू भी नहीं सोई रे मैं भी नहीं सोया तू भी नहीं भी नहीं सोया तू भी नहीं सोई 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 रे मैं भी नहीं सोया तू भी नहीं सोई करिए फीकी फीकी बातें सारियां तू ही बोल की करिए बासी बासी उम्रां सारियां बदली घनेरियां वे रातें अंधेरियां वे
सह भी लेता ये जुदाई, कैसे सह लूं तन्हाई तेरे झूठे इश्क में, मैंने यारियां भी खोई रे, मैं भी नहीं सोया तू भी नहीं सोई रे, मैं भी नहीं सोया तू भी नहीं सोई रे, मैं भी नहीं सोया तू भी नहीं सोई रे, मैं भी नहीं सोया तू भी नहीं सोई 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 रे, मैं भी नहीं सोया तू भी नहीं सोई। पूछे
ਯੋ ਹਾਲ ਫਕੀਰਾਂ ਦਾ Radio
listening to Radio Udaan, a flight of life.